अक्सर हमारी रोटियां नीचे साइड से गीली हो जाती है, चाहे कितना भी कुछ कर लीजिए। तो एक ट्रिक है जिससे आपकी रोटियां गीली नहीं होगी। सबसे पहले स्टैंड को रखें, उसके बाद कोई भी कॉटन का कपड़ा रख के उस पर रोटी रखेंगे तो रोटी है जो गर्म भी रहेगी, फ्रेश भी रहेगी और हमारी गीली भी नहीं होगी। अक्सर रोटी गीली हो जाने के कारण उसे कोई खाना नहीं चाहता है। तो ये ट्रिक से आपकी रोटी गीली भी नहीं होगी। तो आपको अगर मेरा ट्रिक पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस तरह की वीडियो मैं आप लोगों के लिए हमेशा लेके आते रहूँगी। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।